हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? तो गाइस, ये वीडियो होने वाली है आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। आज एक नई नोटिफिकेशन चौधरी सरवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विद्यालय पालमपुर यूनिवर्सिटी ने निकाली हुई है, जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है गाइस। तो आज ये नोटिफिकेशन निकली है स्क्रीनिंग टेस्ट के रिगार्डिंग। टाइपिंग शेड्यूल रहेगा आपका क्लर्क, स्टेनोटाइपिस्ट और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी के लिए। तो हो जाइए आप सब तैयार अब। तो जितनी प्रैक्टिस कर सकते हैं कर लीजिए, दिन कम ही बचे हैं, 10-12 दिन बचे हैं आपके पास, तो पूरा जोर लगा लीजिए। तो चलिए नोटिफिकेशन के बारे में बताता हूँ आपको। सबसे पहले आपको दिया गया है क्लर्क के बारे में। तो क्लर्क के टेस्ट हैं वो 10 तारीख से स्टार्ट है, 10 मार्च 2022 से सुबह 10 बजे। वेन्यू रहेगा आपका जो कॉलेज का प्लेसमेंट सेल है, वहीं पर आपको जाना है, ठीक है। तो इसमें जो क्लर्क का टाइपिंग है वो चलेगा आपका, क्लर्क का टाइपिंग आपका एक ही दिन चलेगा। फिर नेक्स्ट डे 11 तारीख को देखिए आप स्टेनो के लिए बुलाए हैं, तो वो भी आपको प्लेसमेंट सेल में ही जाना है वहाँ पर, तो वहीं पर सेम डे आपकी टाइपिंग हो जाएगी। फिर आता है मेन चीज़ जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के बारे में। तो गाइस, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट एक काफ़ी अच्छी पोस्ट बन गई है आज के टाइम पे। इसमें इन्होंने 50 पोस्टें निकाली थी। तो टाइपिंग के लिए जो कॉल आया है तो वो 10 से मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, तकरीबन मेरे को लगता है 500-550 बंदों के बीच होगा। तो यहाँ पर भी प्लेसमेंट के लिए प्लेसमेंट सेल में ही जाना है आपको टाइपिंग के लिए। तो जैसे मैं बता देता हूँ आपको, इनकी जो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की टाइपिंग है वो 14 तारीख, आगे 15 और फिर 16, 3 दिन के लिए टाइपिंग रखी गई है इनकी। तो जैसे आप इस बात को जरूर नोटिस करिए कि 14 को है, जैसे जैसे 14 को जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की टाइपिंग है तो 10 बजे भी है, और 14 को ही 2 बजे भी है। तो मॉर्निंग और इवनिंग सेशन में इन्होंने लोगों को बुलाया हुआ है। तो आप इस बात का ध्यान जरूर रखें और अपना रोल नंबर देख लीजिए। इसमें से ये पूरी नोटिफिकेशन है कि आपका रोल नंबर कहाँ जैसे आता है और कौन सा आपका रोल नंबर है। और मेरे ख्याल से इन्होंने ऑफलाइन सिस्टम है इनका, तो उन्होंने आपको लेटर्स भी पोस्ट कर दिए होंगे घर पे, तो आपको एडमिट कार्ड आपका घर पे आ जाएगा। मेरा भी एक एडमिट कार्ड आया हुआ है। तो चलो उसमें क्या क्या है मैं आपको बताता हूँ आपको। ये तो जस्ट सिंपल नोटिफिकेशन थी, इसमें जस्ट सिर्फ रोल नंबर लिखे हुए हैं और आपको एक डेट दे दी गई है कि आपको यहाँ आना है और इतने बजे आना है। तो ठीक है गाइस, तो ये रही आपकी नोटिफिकेशन। तो चलिए लेटर देखते हैं। मेरा लेटर आज ही मेरे को मिला है, तो मैं आज ही वीडियो बना रहा हूँ। और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है कि आपको क्या क्या कैरी करना है। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। चलिए तो चलिए करते हैं शुरू। तो देखिए गाइस, ये आ चुका है मेरा CSK हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय का एडमिट कार्ड। तो मैंने गाइस दिया था GOIT का टेस्ट, तो काफ़ी टाइम बाद ये रिज़ल्ट आया हुआ है। देखिए इसको ऐसे इन्होंने स्टिच किया हुआ है यार, इसको ऐसे कर लेते हैं, फाड़ देते थोड़ा सा। तो गाइस वैसे देखिए, ये रहा मेरा एडमिट कार्ड, ये आया CSK पालमपुर यूनिवर्सिटी से। तो गाइस मैंने दिया था GOIT का एग्ज़ाम, तो उसका आया एडमिट कार्ड टाइपिंग के लिए। तो देखिए मेरा जो एग्ज़ाम होने वाला है वो 16/3/2022 को, मतलब 16 मार्च को होने वाला है और 2 बजे होने वाला है ये। और जैसे कि सेम मेरा प्लेसमेंट सेल में रहेगा मेरा एग्ज़ाम भी। तो आप बताएं आपका कब कब एग्ज़ाम होने वाला है, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ठीक है गाइज। तो गाइज इसके लिए जैसे मैं बताता हूँ, आपको टाइपिंग स्पीड रहेगी 30 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश और 25 वर्ड पर मिनट रहेगी हिंदी में। तो गाइज आपको मिनिमम 30 वर्ड पर मिनट स्पीड तो चाहिए, तभी आप टेस्ट क्वालिफाई कर पाएंगे, अदरवाइज़ आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। और हिंदी में भी सेम 25 वर्ड चाहिए आपको। तो जैसे कि इन्होंने नीचे बताया हुआ है कि आपको एक जूरी नोटिफिकेशन में बताया है कि साथ में आपको एक ओरिजिनल ID प्रूफ लेके आना पड़ेगा, जिसमें आपका आधार कार्ड भी होता है, ड्राइविंग लाइसेंस, वोटर ID या पासपोर्ट, इन चारों में से किसी भी एक को लेके जा सकते हैं आप। और एक आपको इसके साथ चाहिए कोरोना वायरस सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी चाहिए होगा, जो आपको ऑनलाइन इनकी वेबसाइट पे मिल जाएगा। और गाइज़ आपको मैं नीचे लिंक दे दूंगा, वहीं से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जाएं मेरे और वहाँ से आप लिंक डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आपको फॉर्म मिल जाएगा। और साथ में आपको एक नोट भी दिया है कि जितने भी आपको यूनिवर्सिटी के प्रोटोकॉल्स और SOPs हैं कोरोना के रिगार्डिंग, वो आपको फॉलो करने पड़ेंगे। ठीक है गाइज, ऐसा कुछ आपका एडमिट कार्ड आएगा और ऐसा आपको लेके जाना पड़ेगा वहाँ पर हॉल में एंटर करने के लिए। और अगर आपका एडमिट कार्ड किसी वजह से नहीं आता है तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आपको मेरी ये वीडियो इन्फॉर्मेशन लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। मेरे वीडियोस में और भी ब्लॉग्स और फूड रिलेटेड वीडियोस हैं, तो वहाँ भी आप देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइज़ लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें और साथ में सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।